अलग ही लेवल का बंदा था। साले पूरा फाड़ रही हो, कितना फाटेगा। डिप्रेशन। कितना कितना भोला बच्चा है ये। तेजस्वी लोग हैं हमारे पास, कितने शानदार विचार रखते हैं। इतना देखो मारने के बाद तब भी हल्का फुल्का देखो फट गया है भाई, इतना हीट हो गया पूरा। एक बार मार दे तो फट जाता, देखो फट गया। तो भाई अपनी टायर तो फटी नहीं। अरे भाई कंपनी का है, हल्का फुल्का देखो फट जाता भी है। वैसे गिट्टीदार वाला रोड है तो फट जाता है। बजने को जो कल बज रहा था भाई। देखो भुक्कड़ समोसा खा रहा है देखो। अरे कि यहाँ पे देखो इन दोनों को भूल गया था और मैं देखो चाय पी रहा हूँ यार। तो भैया ऐसे टायर लगा रहे हैं ना जैसे स्प्लेंडर वाली फीलिंग आ रही है देखो। फीलिंग आ रही है देखो। कल नहीं हो गया, कल देखो कल का प्लान होगा। अब ये पैरवा छूट है थोड़ा ला भाई। इसका देखो बैग का भाई क्या लग रही है मतलब। तो भाई अपनी MT-15 देखो फाइनली टायर लग गया देखो। इसका लुक चेक रहा तो पीछे से देखो भाई। आदित्य राइडर भाई, दोनों के साथ ही जाते हैं, कहीं भी गाड़ी मुड़वाना है पहुंच जाते हैं साथ में।